जब कुछ चॉकलेटी खाने का मन करे तो इसे ट्राई करें। एक मग में ब्राउनीज़ को मैश करके डाला है, कंपाउंड चॉकलेट मेल्ट करके डाली है, स्ट्रॉबेरीज़ के पीसेस डाले हैं, ब्राउनीज़ को फिर से मैंने मैश करके डाला है, कंपाउंड चॉकलेट डाली है, स्ट्रॉबेरीज़ डाली है, स्ट्रॉबेरी सिरप डाला है, कंपाउंड चॉकलेट डाली है, चॉकलेट सिरप डाला है, नट्स डाले हैं, चोको चिप्स डाले हैं और लीजिए हमारा फज ब्राउनी मग बनके रेडी है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। टोटली वर्थ इट डिश है।